गन्ने की खेती करने वालों की होने वाली है चांदी। आज मैं आपको दिखाऊंगा एक्सोन कंपनी का सुगर कॉइन वीडर। देखिए ये रहा गन्ना और यहाँ हमने 3 रो के अंदर जुताई करी है और इसकी खास बात यह है कि एक पार्ट में बनी हुई मशीन है ये। और देखो आप इसके बोल्ट देख रहे हो, 10.9 हार्डनेस के बोल्ट यूज हुए हैं। हर पटरे के ऊपर स्प्रिंग ले रखी है। सफाई तो आप कितनी अच्छी कर रखी है और जुताई की तो क्या कहने दोस्तों। इस पे सब्सिडी भी है, हर स्टेट गवर्नमेंट के साथ सब्सिडी मिलती है। इस पे बहुत अच्छी सब्सिडी इसके ऊपर है। किसी को भी चाहिए तो इनका नंबर आ रहा है यहाँ पे, इनसे बात कर सकते हैं।